एक गांव में दो कुत्ते रहते थे, शेरू और टाइगर। दोनों हमेशा झगड़ते रहते, कभी रोटी के लिए तो कभी सोने की जगह के लिए। एक दिन गांव में एक भेड़िया आ गया। शेरू और टाइगर ने पहले तो एक दूसरे को डराया, पर जब भेड़िया सामने आया तो दोनों साथ हो गए, मिलकर भेड़िए को भगा दिया। उस दिन के बाद उन्होंने समझा कि आपस की लड़ाई बेवकूफी है। अब वे साथ में खाते हैं, खेलते हैं और गांव की रखवाली भी करते हैं। दुश्मन ने उन्हें दोस्त बना दिया। लड़ाई नहीं, साथ रहना ही असली ताकत है।